الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود السلام الصلاة والسلام عليك मैं जिस पासे वी टुर जावा सरकार नजर रख दे बैठे ने मदीने विच दो जग दी खबर रख दे सानू उसने दसिया विक जांदे जड़े यार तो विक जांदे कोई शैवी न घर रख दे बैठे ने मदीने विच तो जग दी खबर रख दे ऐमेना समझ बैठी आका दे अज़ला
ਦੇ ਜੋਹਰੀ ਨੇ ਏ ਅਜ਼ਲਾਂ ਦੇ ਜੋਹਰੀ ਨੇ ਕਦੀਮਾਂ ਚ ਗੌਹਰ ਰੱਖਦੇ ਮੈਂ ਜਿਸ ਪਾਸੇ ਵੀ ਟੁਰ ਜਾਵਾਂ ਸਰਕਾਰ ਨਜ਼ਰ ਰੱਖਦੇ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦੀ ਹਮਦ ਸਨਾ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਰੀਮ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਦੀ ਬਰਗਾਹ ਦੇ ਅੰਦਰ ਦਰੂਦ ਓ ਸਲਾਮ ਦਾ ਨਜ਼ਰਾਨਾ ਪੇਸ਼ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਦਰੇ ਜ਼ੀ ਵਕਾਰ ਉਲਮਾਏ ਕਿਰਾਮ ਸ਼ੁਰਕਾਏ ਤਕਰੀਬ ਮੁਕੱਦਸ ਅਸਲਾਮੁ ਅਲੈਕੁਮ ਵਰਹਮਤੁਲਾਹਿ ਵਬਰਕਾਤੁ ਸ਼ਨਾਖਾਨ ਰਸੂਲ ਅਸ਼ਕ ਰਸੂਲ ਬਰਾਦਰ ਮੁਕਰਮ ਬਰਾਦਰ ਤਰੀਕਤ ਜਨਾਬੇ ਭਾਈ ਮੁਹੰਮਦ ਇਰਫਾਨ ਵਾਰਸੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਬੰਦਾ ਨਾਚੀਜ਼ ਤੱਕ ਸ਼ਾਦਾਤ ਪਾਕ ਉਲਮਾਏ ਕਿਰਾਮ ਔਰ ਮੁੰਤਜ਼ਮੀਨ ਦਾ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਮਾ ਇਸ ਤਾਲਿਬ ਇਲਮ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਇਆ। ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਦਾ ਲੱਖ ਲੱਖ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਕਿ ਜਿਸਨੇ ਵਾਅਦੇ ਤੇ ਪੂਰਾ ਉਤਰਨ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਬਖਸ਼ੀ। ਖਤੀਬ ਅਹਿਲ ਸੁਨਤ ਨਾਦਸ਼ ਅਹਿਲ ਸੁਨਤ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲਾਮਾ ਮੌਲਾਨਾ ਹਾਫਿਜ਼ ਮੁਹੰਮਦ ਏਜਾਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਨਿਹਾਇਤ ਅਦਬੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਆਸ਼ਕ ਰਸੂਲ ਫਿਦਾਏ ਔਲਾਦ ਬਤੂਲ ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ ਨਕਾਬਤ ਇੱਜ਼ਤ ਮਾਬ ਵਾਜਬੁਲ ਇਹਤਰਾਮ ਜਨਾਬ ਮੁਹਤਰਮ ਬਰਾਦਰੇ ਅਕਬਰ ਸਫਦਰ ਅਲੀ ਮੋਹਸਿਨ ਸਾਹਿਬ ਦਾਮਤ ਬਰਕਾਤਮੁੱਲਾ ਲੀਆ ਮੇਰੇ ਮਸ਼ਰਕ ਦੇ ਅਜ਼ੀਮ ਉਲਮਾਏ ਕਿਰਾਮ ਜੋ ਹਰ ਲਿਹਾਜ਼ ਨਾਲ ਇਸ ਤਾਲਿਬ ਇਲਮ ਨਾਲੋਂ ਇਲਮ ਔਰ ਅਮਲ ਦੇ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅਫਜ਼ਲ ਨੇ ਕਸੀਰ ਤਾਦਾਦ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਲਵਾਗਰ ਨੇ ਅਗਰਚੇ ਮੈਂ ਨਾਵਾਂ ਤੋਂ ਵਾਕਿਫ ਨਹੀਂ ਮਗਰ ਸਭ ਦੀ ਕਦਰੋ ਮੰਜ਼ਲਤ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੌਜੂਦ ਹੈ। ਬਰਾਦਰ ਤਰੀਕਤ ਮੇਰੇ ਪੀਰ ਭਾਈ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲਾਮਾ ਮੌਲਾਨਾ ਇਮਤਿਆਜ਼ ਹੁਸੈਨ ਹਾਸ਼ਮੀ ਸਿਆਲਵੀ ਸੱਲਮਹੂ ਆਪ ਵੀ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾ ਨੇ ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਆਪ ਦਾ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਉਣਾ ਔਰ ਬੰਦਾ ਨਾਚੀਜ਼ ਦਾ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਣਾ ਸਾਹਿਬ ਉਰਸ ਹਜ਼ਰਤ ਕਿਬਲਾ ਪੀਰ ਸੈਯਦ ਵਾਲੀਏ ਵਿਲਾਇਤ ਹੁਸੈਨ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਰਹਿਮਤੁਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਲੈਹ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਅਜ਼ਮਤ ਦਾ ਸਦਕਾ ਅੱਲਾ ਆਪਣੀ ਬਾਰਗਾਹ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਬੂਲ ਮੰਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਏ। ਵਕਤ ਚੁੱਕੇ ਮੈਨੂੰ 10:30 ਦਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਲੇਕਿਨ ਫਿਰ ਵੀ 12 ਵੱਜ ਗਏ ਮੈਂ ਫਿਰ ਵੀ ਸ਼ੁਕਰਗੁਜ਼ਾਰ ਹਾਂ ਸਾਦਾਤ ਪਾਕ ਔਰ ਉਲਮਾਏ ਕਿਰਾਮ ਦਾ ਬੈਠਣਾ ਬਾਇਸੇ ਬਰਕਤ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਬਰਾਦਰ ਮੁਕਰਮ ਨੇ ਬੜੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਹਾਜ਼ਰੀ ਪੇਸ਼ ਫਰਮਾਈ ਲੇਕਿਨ ਚੂੰਕਿ ਬੜੀ ਪੜ੍ਹੀ ਲਿਖੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਨੇ ਔਰ ਬੜੇ ਜ਼ਰਫ ਦੇ ਮਾਲਕ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਬੜੀ ਖਾਮੋਸ਼ੀ ਨਾਲ ਸੁਣਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੰਗ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਚੂੰਕਿ ਤਲਬ ਇਲਮ ਹਾਂ ਤੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਤਵੱਕੋ ਨਹੀਂ ਰੱਖਣੀ। ਮੇਰੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਮੇਰੇ ਸਿਰ ਦਾ ਤਾਜ ਨੇ ਉਲਮਾ ਵਾਸਤੇ ਮੇਰੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਦਾ ਕਰੋੜਵਾਂ ਹਿੱਸਾ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਲਮਾ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਵਾਜ਼ੋ ਨਸੀਹਤ ਮੇਰੀ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਨੌਜਵਾਨ ਸਾਥੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮੁਖਾਤਿਬ ਹਾਂ। ਚੰਦ ਲਮਹਾਤ ਹਾਜ਼ਰੀ ਮਕਸੂਦ ਹੈ ਆਪਣੀ ਗੁਜ਼ਾਰਸ਼ਾਤ ਪੇਸ਼ ਕਰਦੀਆਂ ਸਿਰਫ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਇਹ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਨੌਜਵਾਨ ਬੈਠੇ ਹੋ ਇੱਕ ਤੇ ਗੋਡਿਆਂ ਤੋਂ ਹੱਥ ਲਾ ਦਿਓ ਇਹ ਜਿਹਨਾਂ ਦੀਵਾਰਾਂ ਦਾ ਸਹਾਰਾ ਲਿਆ ਛੱਡ ਦਿਓ ਯਾਰ ਤੁਸੀਂ ਮੈਚ ਇੱਕ ਲੱਤ 'ਤੇ ਖਲੋ ਕੇ ਵੇਂਦੇ ਹੋ ਅਤੇ ਮਸਜਿਦ 'ਚ ਆ ਕੇ ਦੀਵਾਰਾਂ ਦਾ ਸਹਾਰਾ ਲੈ ਕੇ ਬਹਿ ਗਿਓ ਕਰੀਬ ਹੋ ਜਾਓ ਯਾਰ ਛੋੜ ਦਿਓ ਅੱਗੇ ਆ ਜਾਓ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਲਾਮਤ ਬੇਟੇ ਛੋੜ ਦਿਓ ਸਮਝਦਾਰ ਤੁਸੀਂ ਅਜੇ ਬੱਚੇ ਹੋ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਕੰਮ ਹੈ ਦੀਵਾਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਜਗ੍ਹਾ ਖਾਲੀ ਹੈ ਜੀ
ਤੁਹਾਡਾ ਕਸੂਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਦੋਸਤ ਆਪਣੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਪੇਸ਼ ਕਰਕੇ ਚਲੇ ਗਏ ਨੇ, ਇਹ ਇਹਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਪੁਰ ਫਰਮਾਓ। ਇਹ ਮਸਜਿਦ ਦੀ ਬੇਅਦਬੀ ਹੈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ। ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਖਾਲੀ ਹੈ ਅਤੇ ਮਹਿਸੂਸ ਨਾ ਫਰਮਾਇਆ, ਜੇ ਕਰ ਵੀ ਜਾਓਗੇ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਪਰਵਾਹ ਨਹੀਂ, ਮੇਰੀ ਡਿਊਟੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਚੂੰਕਿ ਮੁਅੱਜ਼ਨ ਹਾਂ, ਮੇਰਾ ਕੰਮ ਹੈ ਅਜ਼ਾਨ ਦੇਣਾ, ਕੋਈ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨ ਆਵੇ ਜਾਂ ਨਾ ਆਵੇ, ਲੇਕਿਨ ਕੋਈ ਮਹਿਫਲ ਦਾ ਹੁਸਨ ਤਾਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਦੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਨੌਜਵਾਨ ਸੱਚੀ ਯਾਰ ਅੱਗੇ ਆਓ। ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹਜ਼ਰਤ ਦੀ ਵਕਾਰ। ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ, ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਅਕੀਦਾ ਅਤਾ ਫਰਮਾਇਆ, ਤੇ ਉਹ ਵੀ ਸੱਚਾ ਔਰ ਸੁੱਚਾ, ਔਰ ਮਜ਼ਹਬ ਅਤਾ ਫਰਮਾਇਆ ਤੇ ਬਾ ਵਕਾਰ। ਮੇਰੇ ਰੱਬ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਮਜ਼ਹਬ ਅਤਾ ਫਰਮਾਇਆ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਵਫਾ ਹੀ ਵਫਾ ਹੈ। ਕੁਛ ਲੋਕ ਬੰਦੇ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੋਣ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਵਫਾ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਟੁਰ ਜਾਣ ਤੋਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਬਰ ਤੇ ਦੁਆ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮੰਗਣੀ। ਲੇਕਿਨ ਸੁਣੀਓ, ਤੁਹਾਡੀ ਅਜ਼ਮਤ ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਹੈ, ਬੰਦਾ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਵੀ ਵਫਾ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਮਰ ਜਾਏ ਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਫਾ ਕਰਦੇ। ਕੁਛ ਲੋਕ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਪਣੇ ਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਦਾ, ਆਪਣੇ ਤਾਲੁਕ ਦਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਜੀ ਇਹ ਮੇਰੇ ਚਾਚਾ ਜੀ ਲੱਗਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਮੇਰੇ ਮਾਮਾ ਜੀ ਲੱਗਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਮੇਰੇ ਤਾਇਆ ਜੀ ਲੱਗਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਰਿਸ਼ਤੇ ਫੁਲਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਚਲਾ ਜਾਏ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਰਿਸ਼ਤਾ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਤਾਲੁਕ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਕਬਰ ਤੇ ਦੁਆ ਔਰ ਫਾਤਿਹਾ ਨਹੀਂ। ਲੇਕਿਨ ਅਹਲੇ ਸੁਨਤ ਦਾ ਇਹ ਅਕੀਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸਾਡਾ ਜਾਨ ਵਾਲਾ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਤੇ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਪਰ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਦਾ ਗੱਦਾਰ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਬੜੇ ਅਦਬ ਦੇ ਨਾਲ ਮੇਰੀ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਹੈ, ਬੰਦਾ ਜਿੰਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਬੈਠਾ ਰਹੇ, ਮੌਤ ਫਿਰ ਵੀ ਆ ਜਾਣੀ। ਆ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਬੈਠਿਆ ਕੋਈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਮੀਟਰ ਅੱਗੇ ਜਾਣ ਦੇ ਚਾਂਸ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਤੇ ਬੋਲਿਆ ਵੀ ਮੌਤ ਆ ਜਾਣੀ ਹੈ ਤੇ ਚੁੱਪ ਰਿਹਾ ਵੀ ਆ ਜਾਣੀ ਹੈ। ਤੇ ਚੁੱਪ ਰਿਹਾ ਮੌਤ ਆਈ ਤੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਬਣਨਾ ਹੈ, ਤੇ ਜੇ ਰੱਬ ਰਸੂਲ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੇ ਗੀਤ ਗਾਉਂਦਿਆਂ ਮੌਤ ਆ ਗਈ ਨਾ, ਮੇਰਾ ਰੱਬ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵੀ ਸ਼ਾਨ ਵਾਲੀ ਦਏਗਾ, ਮੌਤ ਵੀ ਮਕਾਮ ਵਾਲੀ ਦਏਗਾ। ਬੋਲਣ ਚਾਲਣ ਨਾਲ ਕੋਈ ਅਰਜੀ, ਬੰਦੇ ਦਾ ਸਟੇਟਸ ਨਹੀਂ ਕੱਟਦਾ ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ। ਔਰ ਮੈਂ ਵੈਸੇ ਵੀ ਕੋਈ ਲੈਕਚਰ ਦੇਣ ਤੇ ਆਇਆ ਨਹੀਂ ਕਿ ਜਿਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਬੜੇ ਸੁਣੋ ਖਾਮੋਸ਼ੀ ਦੇ ਨਾਲ, ਮੈਂ ਤੇ ਆਪਣੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦਾ ਜਸ਼ਨ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਆਇਆ। ਹਜ਼ਰਤ ਦੀ ਵਕਾਰ, ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਬੰਦਾ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਆਇਆ ਨਾ, ਉਹ ਰਹਿਣ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਉਹ ਜਾਣ ਵਾਸਤੇ ਆਇਆ। ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਆਇਆ ਰਹਿਣ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਉਹ ਜਾਣ ਵਾਸਤੇ ਆਇਆ। ਮੌਤ ਆਣੀ ਆਣੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਫਰਕ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕੁਛ ਐਸੇ ਬਦਬਖਤ ਲੋਕ ਨੇ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਅੱਲਾਹ ਨੇ, ਉਹ ਹੈਨ ਜ਼ਿੰਦਾ ਪਰ ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਇਹ ਮੁਰਦਾ ਨੇ। ਪਰ ਕੁਛ ਲੋਕ ਐਸੇ ਨੇ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਜਨਾਜ਼ੇ ਪੜੇ ਗਏ, ਚਾਰ ਪਾਈਆਂ ਉੱਠੀਆਂ, ਗਰਦਨਾਂ ਉਤਰ ਗਈਆਂ, ਟੁਕੜੇ ਹੋ ਗਏ, ਪਰ ਮੇਰੇ ਰੱਬ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਫਰਮਾਇਆ ਇਹ ਮਰ ਕੇ ਵੀ ਜ਼ਿੰਦਾ ਨੇ, ਇਹ ਮਰ ਕੇ ਵੀ ਜ਼ਿੰਦਾ ਨੇ। ਉਲਮਾ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾ ਨੇ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਨੇ ਆਪਣੇ ਮਹਬੂਬ ਦੇ ਦੁਸ਼ਮਣਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਇਹ ਚੱਲਦੇ ਫਿਰਦੇ, ਖਾਂਦੇ ਪੀਂਦੇ, ਬੋਲਦੇ ਚਾਲਦੇ, ਉੱਠਦੇ ਬੈਠਦੇ, ਇਹ ਅੱਲਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮਹਬੂਬ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਨਾ ਸਾਰੇ ਹੀ ਮੁਰਦਾ ਨੇ। ਯਾ ਅੱਲਾ ਇਹ ਜ਼ਿੰਦਾ ਨੇ, ਖਾਂਦੇ ਵੀ ਨੇ, ਪੀਂਦੇ ਵੀ ਨੇ, ਚੱਲਦੇ ਵੀ ਨੇ, ਬੋਲਦੇ ਚਾਲਦੇ ਵੀ ਨੇ। ਅੱਲਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਮੁਰਦਾ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਮਹਬੂਬ ਦੇ ਗੱਦਾਰ ਨੇ, ਦੁਸ਼ਮਣ ਨੇ, ਉਹ ਜ਼ਿੰਦਾ ਵੀ ਹੋਣ, ਚੱਲਦੇ ਵੀ ਹੋਣ, ਬੋਲਦੇ ਵੀ ਹੋਣ, ਖਾਂਦੇ ਵੀ ਹੋਣ,
पींदे भी होन ते फरमाया ए मुर्दा ने और कुछ ऐसे ने जिन्ना ते तीर बरसाए गए तलवारा आईया टुकड़े होए गर्दना उतर गईया और जनाबे वाली मौत ने आके शिकंजा कसिया चार पाइयां उठिया दुनिया ने जनादे जांदियां देखे जनादे पड़े कब्रां में चुतर गए लेकिन अल्लाह ने जिस कुरान के अंदर अल्लाह ने फरमाया ना के महबूब दे दुश्मन चलते फिरते खांदे पींदे ए मुर्दा ने उसे कुरान के अंदर अल्लाह ने फरमाया जेड़े मेरी राह विच मर गए ने मर के भी जिंदा ने यार रसूल अल्लाह दा मनन वाला बुजुर्गां नूं सादात नूं कढ के हाथ खड़ा करिया जदा जड़ा जड़ा यार रसूल अल्लाह दा मनन वाला हाथ खड़ा करना जरा माशाल्लाह ईमानदारी नाल दसो हाथ सारिया खड़ा किया जवाब यार रसूल अल्लाह दा सारिया दिता है अल्लाह अकबर वैसे भी जेड़े मुंह दे विचों यार रसूल अल्लाह ना ना निकले ओ जुबान कट के किसे चुराए ते रख के अग ला दे ओ जुबान नु कट के किसे चुराए ते रख के अग ला दे की करना ओ जुबान नु ओ जड़ी अपने नबी दी इज्जत और अजमत दा नारा भी ना मार सके खुदा दी इज्जत दी कसम उठा के कहना साडे अहले सुन्नत दी पहचान असी खांदे भी या रसूल अल्लाह दा सदका जींदे भी या रसूल अल्लाह दा सदका और पींदे भी या रसूल अल्लाह दा सदका मैं नारा मरवाना जागदा नौजवान जवाब दे आ जे तुसी बेफिक्र रहो जिन्हां दीआं जवानियां मोबाइल ते यार लुट के लै गए ने ओ नहीं बोलन जोगे रहे बोलेगा जोई जिदी अज भी जवानी आमीना दे लाल दी इज्जत ते पैरा पई देंदी नारे तकबीर नारे तकबीर नारे रिसालत उच्चा खो जरा नारे रिसालत नारे रिसालत नारे रिसालत नारे हैदरी नारे ताकीद नारा इंज मारो जी मैं नबी पाक दे गुलाम नारा मार देना सुन्नी सुनो जान दा नाम नहीं जिन्हों पुछो ही कहंदा मैं हजूर दा गुलाम हां ओए नौकर ओनू नहीं कहंदे जिदे सामने आका दा नाम आ जाए ओदी जुबान भी पत्थर दी हो जाए ओदा वजूद भी पत्थर दा हो जाए ओनू नौकर नहीं कहंदे नौकर है वे जिदे सामने मेरे करीम आका दा नाम ले आ जाए ओदा तन भी रक्ष करे ओदा मन भी रक्ष कर मैनू ये नहीं समझ आउंदी लंगर आ जाए लंगर खान दी वारी असीं कई वार मुंह खोलने आ या तो एडा कोई पहलवान बैठा है तो मैनू दसे ना कि सियालवी साहब तुसी लिया लंगर तो मैं मुंह बंद करके तुहानू लंगर खा के विखावांगा ओ जेड़ा लंगर खान वास्ते मुंह खोल सकदा है ते जेड़े मालिकां दे नां दा लंगर मिलिया है उहनां दी अदमत सुन के भी मुंह खोलना चाहिए खाली बंदे ने मुंह लंगर वास्ते तो नहीं ना रख सकया जिन्हें दे स्टेटस च कमी आउंदी मेरा उहनां नाल तल्लक ही नहीं बेचसे बंदे नाल मोढा लाओ वो आप भी बेचस है तुहानू भी कीता है मुहब्बत ने जरा एक बारी कह दो सारे सुभान अल्लाह तुम्हें बात अर्ज कर रहा अल्लाह ने फरमाया जेड़ा मेरे महबूब दा दुश्मन है वो चलदा फिरदा भी जिंदा है लेकिन अल्लाह फरमांदा है मुर्दा है और जेड़े हुजूर दी इज्जत ते मर गए अल्लाह फरमांदा है मर के भी जिंदा ने बोलो ये मर के भी जिंदा ने तो मैं सादे जे लफ्ज़ां दे अंदर एक बात अर्ज करना चाहना फिर मौत ते जिंदगी किदा ना है जे जिंदा ने कुरान कह रहे है मुर्दा ने और जड़े मर गए अल्लाह फरमा रहे है जिंदा ने तो या अल्लाह जिंदगी और मौत किदा ना है जिन्हें मेरे करीम आका अली सलात व सलाम दी मुहब्बत दा चराग अपने सीने विच रोशन करके बैठे जुमले दी समझ आए मुहब्बत नाल जवाब देना फरमाया गद्दारी ए मुस्तफा दा नाम मौत है वफादारी ए मुस्तफा दा नाम जिंदगी है मुहब्बत नाल जवाब Allah Allah Allah
सलामत रहे। हजरत जी वकार, अल्लाह ने कुरान पाक फरमाया, फरमाया वला तकूलू लिमन युक्तल फी सबीलिल्लाह अमवात, फरमाया जेड़े मेरी राह विच कतल हो गए उन्होंने मुर्दा ना आखो, या अल्लाह मर नहीं गए, फरमाया बल अहया वलाकिन ला तशुरून, फरमाया ओ हयात ने जिंदा ने पर तेरी अकल तेरी सोच तेरी फिकर तेरा फहम तेरा इल्म उन्हां दी जिंदगी नू समझ नहीं सकता, उन्हां दी जिंदगी नू समझ नहीं सकता। हुण ईमानदारी दे नाल दसो, अल्लाह फरमांदा जिहड़े राह विच मर गए ने ओह ते जिंदा ने, जिहड़े राह विच मर गए ओह ते जिंदा ने, ते वली राह विच नहीं मरे ते मंदल ते तोड़ जाके मरे ने, ओ जेड़ा राह विच मर जाए ओ ते जिंदा, ते जेड़ा मंदल ते तोड़ पहुंच जाए ओ किवें मुर्दा हो सकता है। साडे अहले सुन्नत दा अकीदा है, असी अलहमदुलिल्लाह हुजूर दी हर निस्बत नु सलाम करन वाले हां, सुन्नी हुजूर दी जेड़ा एक निस्बत दा हया करे ओ गद्दार ते हो सकदा है, मदीने वाले दा वफादार नहीं हो सकदा। सुन्नी ओ नहीं जेड़ा एक निस्बत दा हया करे, सुन्नी ओ वे जेड़ा नबी दी हर निस्बत दा हया भी करे हर निस्बत नु सलाम भी करे। और याद रखना सुन्नी असहाबे रसूल दी अजमत दा भी मनन वाला है, आले रसूल दी अजमत नु भी सलाम करन वाला है। खुदा दी कसम जेड़ा सहाबे रसूल दी अजमत तो मुंह फेर जाए राफदी बन जाए, जेड़ा आले रसूल दी इज्जत तो मुंह फेर जाए खारजी बन जाए, जेड़ा इन्हां दोवां दे जोड़ियां नु सिर दा ताज बना ले पक्का सुन्नी बनदा है, वो सुन्नी बनदा है जेड़ा दोवां दे जोड़ियां नू अपने सिर दा ताज बना। अलहमदुलिल्लाह असी सुन्नी नबी पाक दी हर निस्बत दा हया करन वाले हां, और सुन्नी होना छोटी गल नहीं। हुजूर मुजद्दद पाक, मुजद्दद दी अल्फ़शानी हजरत शेख अहमद सरहंदी फारूकी रजी अल्लाह तआला अन्हो, आपनू किसी ने पूछया हुजूर क्या जन्नती बनन वास्ते सुन्नी होना जरूरी है, आपने फरमाया हाँ जरूरी है। हुजूर वजह की है, फरमाया वजह है कि हर जमात दे अंदर किधरे ना किधरे गद्दारी पाई जाती है, लेकिन सुन्नी एक कैसा दीवाना है अगर कुत्ते दी निस्बत मदीना पाक नाल हो जाए सुन्नी ओदी अजमत नु भी सलाम करन वास्ते चल पाए, सुन्नी ओदी अजमत नु भी सलाम। मैं जिस हस्ती का नाम लैन लगा ना अगर उदे नल ताल्लुक जितना गहरा होवे उतने ज़ौक नल जरा सारे कह देना सुभान अल्लाह। जनाबे वाली उस हस्ती दा नाम की है हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन। अच्छा ना तुसी सुर च राजी हो ना तुसी गुर च राजी हो, उची जरा सारे फरमाओ सुभान अल्लाह। मैनू तुसी थोड़ी देर हुन बर्दाश्त ही फरमाना है जी, आइए जरा सुनिए जनाबे वाली इमाम ज़ैनुल आबिदीन पाक। कौन इमाम ज़ैनुल आबिदीन? इमाम हुसैन पाक दलाल। कौन इमाम हुसैन? मौला अली दलाल। कौन मौला अली? नबी दा वीर अली, सुनिया दा पीर अली। जनाबे वाली इमाम ज़ैनुल आबिदीन पाक नु पुछया हुजूर जन्नती कौन है, हुजूर जन्नती कौन है? हजरत वाली ए विलायत हुसैन हाशमी रहमतुल्लाह ताला अलैह दे उर्स पाक चौन वाली हो, पूरे मजमे दे अंदर जिनू पता चल जाए के हुसैन दे लाल ने मैनू जन्नती आखिया है, सिर्फ ओ बंदा सुभान अल्लाह कह देना बाकी रहन देना। इमाम ज़ैनुल आबिदीन पाक नु पुछया हुजूर जन्नती कौन है? आपने फरमाया सुन्नी। पुछया हुजूर जन्नती कौन है? आपने फरमाया सुन्नी। पुछया हुजूर सुन्नी कौन है? फरमा जेड़ा कसरत दे नाल मेरे आका दी जात ते दुरूद सलाम पढ़न वाले ओ सुन्नी है।
इमाम ज़ैनुल आबिदीन पाक ने फरमाया, जनाबे वाली आपने फरमाया जेड़ा कसरत दे नाल मेरे आका दी दात ते दुरूद सलाम पढ़ने वाला है, ऐसे वास्ते साडा अकीदा है कि हम यहां से पढ़े वो मदीने सुने, हम यहां से पढ़े वो मदीने सुने, मुस्तफा की समात पे लाखों सलाम। अल्लाह करीम ने जनाबे वाली कुरान पाक के अंदर फरमाया फरमाया मना मिल सालिह मिल ذكرين او انثى وهو مؤمن فلنحيين له حياه طيبه। فرمایا چنگے عمل کرنے والا چاہے مردوں میں یا عورتوں میں اللہ فرماندا ہے میں انہاں دے عملاں دی قبولیت ایک شرط رکھی ہے रखिए, या अल्लाह अमल किदा कबूल करेगा। फरमा बहुआ मुमिनुल और जेड़ा मेरे हबीब दा हो के मरेगा, जेड़ा मेरे महबूब दा हो के मरेगा मैं अमल ओदा कबूल करांगा। या अल्लाह जेड़ा तेरे महबूब दा हो के मरे ओनु मिलेगा की? फरमा फला नुही अल्लाह हयातन तैयबा। फरमा जेड़ा मेरे हबीब दा हो के मरेगा ओ मर जाएगा पर मैं ओनु मर के भी मरन नहीं दियांगा। फरमाया लोगां दे सामने मर भी जाएगा पर मर के भी मरन दियांगा नहीं। किनू? फरमाया जेड़ा मेरे महबूब दा हो के मरेगा, जेड़ा मेरे हबीब दा हो के मरेगा। जिन्ना इश्क ए नमाज़ां पढ़िया होवीते ओ देख लाया के कब्रा ते दीवे बल दे, शक होवीते ओ देख ले आके एक कब्रा ते चलो। इस बच्चे नु तो पता है कि मैं भी कुछ करन आया। अल्लाह अकबर। तो मैं बात अर्थ कर रहा हूं, मौलाना अशरफ अली थानवी ने अपनी किताब जमालुल औलिया के अंदर लिखा है कि मुहम्मद बिन अबी बकर अल हुक्मी बहुत बड़े वली हुए, बड़ी दूरों उन्होंने एक बंदा मिलन आया। तुसी भी दूर दराज तो नजदीक तो वाली विलायत दे उर से चाहे होना ते आप नहीं हो आए, साइया जिन्ना दी आगरी लाई हो ही आया। तो वजह है ते मिलन आया, बड़ी दूरों आप नु मिलन आया, मुहम्मद बिन अबी बकर अल हुक्मी नु मिलन वास्ते आया। ते इलाके च पहुंचया तो अगो तुहाडे जैसा कोई आशिक मिल पिया। उन्हें क्या संगिया तू इस इलाके का नहीं लगता? उन्हें कहा जी मैं है ही नहीं, मैं बड़ी दूरों आया। किधर आया? उन्हें कहा मैं हुक्मी साहब नु मिलन आया। वो बंदे दी अखां चो आंसू आ गए। उन्हें कहा बेलिया ते कल दे फौत हो गए ने। इस जुमले नु सिर्फ सुनन वाला ही सुन सकता है। उन्हें कहा ते कल दे फौत हो गए ने। अगो बोल के कहन लगा वो वली नहीं सन। जिन समझ आई सुभान अल्लाह कह दो, बाकी रहन दो जरा।
वो वली नहीं सन। उन्हें क्या वलिया नहीं मरना, उन्हें क्या नहीं मरना ते है, पर वली नु ए नहीं सी पता कि मैं इतनी दूरों चलिया उन्हें मिलन वास्ते, ते वो जाके कबर विच लेट गया। उन्हें क्या कोई गल नहीं, तेनू हुक्मी साहब दी कबर दा पता है? उन्हें क्या जी बिल्कुल पता है। तुसी तवज्जो है मेरे वल यार, जिन्हों जल्दी है ना उठ के चला जाए, मैनू ओदी जरूरत भी नहीं। उठो उठो भाई, और किने जाना है? ये बारह उंज मैं नहीं वजाए। हाँ जी, अगर किसी नूं जल्दी है तो इंतजामिया नूं ते अपने काम होंदे ने ना, ते अगर किसी नूं जल्दी है ते, पर मैनू तुसी आउणी जाणी नहीं विखाणी कि असीं आउने किवें आ ते जाणे किवें आ। तवज्जो है मेरे वल जी। उन्हें क्या वह बंदे करीब करीब बिठाया करो जिन्हां च बैठन की कुवत होवे। उन्हें क्या मैं हुक्मी साहब नूं मिलन आया। उन्हें क्या कि मैनू उन्हां दी कबर ते लै चल, मैं जाना ते कबर जाने ते वली जाने। जेड़े वेले जनाबे वाली हुक्मी साहब दी कबर ते गया, हुक्मी साहब दी कबर ते जाके इंज करके हाथ उठा के आंदा आंदा फकीरा, मदीने वाले दे फकीरां दी आदत नहीं, उन्हां दे दरवाजे ते जेड़ा आ जाए ओनू खाली नहीं भेज दे। मैटी दूरों आप दी ज़ियारत करन आया, आप दा मुरीद होन आया, आप दी बैत करन आया। तुसी अगो कबर विच लेट गए हो, मौलाना अशरफ अली थानवी ने लिखिया कि जेड़े वेले इतनी बात होई जनाबे वाली हुक्मी साहब दी कबर ते नर्दा तारी हो गया। उन्हां दी कबर हरकत विच आई, कबर हरकत विच आई, कबर फट गई। मुहम्मद बिन नबी बकर अल हुक्मी कबर तो बाहर आके बैठ गए। आपने फरमाया ले जनिया मेरी ज़ियारत करन आए, मेरा मुरीद होन आए। जी हजूर, मैं आप दी बैत करनी है, आप दी ज़ियारत करनी है। हुक्मी साहब ने फरमाया बेलिया जे बैत करनी आ ते हाथ हाजर है, जे ज़ियारत करनी आ ते चेहरा हाजर है। فرمایا فلنحیینہ حیاتن طیبہ، جڑا مدینے والے دا ہو کے مرے پھر اللہ انہوں مرن نہیں دیندا، پھر مرن نہیں دیندا۔ جناب ولی آپ نے فرمایا فرمایا لے بلیا اگر بیعت کرنی ہے تے ہاتھ حاضر ہیں۔ ولی اللہ اے مردے نہیں، कर दे पर्दा पोशी। वलीउल्लाह ए मर्दे नहीं, इत कर दे पर्दा पोशी। की होया जे ए दुनिया तो ए टुर गए नाल खमोशी। आप उठ के कबर तो बाहर आके बैठ गए। इबला मोहसिन अली साहब शेख अब्दुल अजीज मुहद्दस दहलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह आप दा मदरसा सी। एक दिन आप दे कोल एक तालिब इलम उठ के आया तो कहन लगा हुजूर मैं छुट्टी लैन आया। पर मैं कदी छुट्टी चाहिए है? उन्हें क्या हुजूर साढ़े पिंड ना जी उर्स है, तो मेरे अब्बा जी भी जाते ने, मेरे दादा जी भी जाते सन, तो मैं भी जाना है। आपने फरमाया पढ़न आया कि उर्स भुगतान आया? उन्हें क्या नहीं हजूर आया तो पढ़ना, तो एक छुट्टी दे दौ बुजुर्गों के उर्स से जाना है। शेख अब्दुल अजीज का अपना मिजाज सी, पर मैं चल जा कोई उर्स से जाने की इजाजत नहीं। उर्सा तो गैर शरी कम होंगे ने, कबर से गैर शरी मामला हो रहे हैं, तू की करना उरस ते जाके? शगिर्द बा अदब सी, जाके बैठ गया। थोड़ी देर तो बाद फिर आया,
इंज करके लमन त्या साहब हाथ जोड़ के ते खलो गया। फरमाया किधर आया? हुजूर पिछली दरखास्त लैके आया, हुजूर पिछली दरखास्त लैके आया। आपने परम ख्याल आ गया बच्चा बड़ा लायक है, छुट्टी बंद करा किधर मदरसों चला ही ना जाए, ते किधरे पढ़ाई तो ना रह जाए, पढ़न तो ना रह जाए। आपने फरमाया जा तेन इजाजत है, जिदो जान लगेगा ना तो मेरे को होके जाई। वो आया हुजूर मैं जा रहा, तो शेख अब्दुल अजीज ने एक रुका लिखिया, रुका लिख के ते दिता, ते फरमाया रुका ले जा ते साहिबे उर्स दी कबर ते जाके रख दे, साहिबे उर्स दी कबर ते जाके रख दे। तालिब इलम ने रुका पकड़िया, उस्तादां दी कदम बोसी की थी, दस्त बोसी की थी, चल पिया। आंदा जिवें ही मैं दरबार शरीफ दे अहाते दे अंदर कदम रखिया ना, ते नाल ही एक बुजुर्ग बैठे सन सोहनी जी सूरत वाले, उन्हें मेरा हाथ पकड़ लिया। उन्हें क्या शेख अब्दुल अजीज के मदरसे चो आया? जरा उची फरमा दो सारे सुभान अल्लाह, शेख अब्दुल अजीज के मदरसे चो आया? जी हजूर मैं उतो ही आया। जनाबे वाली उन्होंने आख्या मेरा रुका लिया, जिन्हें समझ आई एक बार उची जरा सारे कह दो सुभान अल्लाह। फरमाया मेरा रुका लिया, जड़े वाले रुका लिया दा। फकीर ने रुका पढ़िया ते पढ़ के मुस्कुरा पिया, नाली कोड़ा पिया है। फकीर ने उठाया और रुके दा पासा परताया, दूसरे पासे अपना रुका लिखिया, आखिया ले तालिब इल्मा ए जाके शेख अब्दुल अजीज नू दे दई। जले जले तालिब इल्म वापिस गया, शेख अब्दुल अजीज फरमान लगे बच्चिया मेरा रुका कबर ते रखिया सिया, अरज कीती दूर मैं कबर तक पहुंची नहीं सकिया, अगे बुजुर्गा ने मेरे कोल रुका ले लिया। जले जले रुका पढ़िया उन्होंने तुहाडे नामे भी रुका खलिया है, शेख अब्दुल अजीज ने रुका खोलिया ते मुस्कुरा पे। तालिब इल्म कहन लगा हुजूर समझ नहीं आई, उस फकीर ने तुहाडा रुका पढ़िया ओ भी मुस्कुरा पिया, तुसा ओदा पढ़िया तुसी भी मुस्कुरा पे हो, वजह की है? आपने फरमाया बच्चिया मैं रुके दे अंदर लिखिया सी तू कादा वली है, तेरी कबर ते आके लोग गैर शरी कम पे कर देने, तू अन्ना नू रोक दा क्यों नहीं? उन्हें मिनू वापस जवाब भेजिया है, उन्हें आखिया शेख अब्दुल अजीज तेरे कोलो एक ताले बिलम नहीं रोकिया गया, मैं लखा दा मजमा की वे रो, तेरे कोले एक ताले बिलम नहीं रोकिया गया ते मैं लखा दा मजमा की वे रोक ला। ते आपने तालिब इलम दी बाजू पकड़ के फरमाया पता ही ओ बाबा जी ने तेरे को रुका लिया सी, अब कौन है हजूर कौन है? फरमाया जिदा उर्स पे आंदा सी ओ कब्र तो बाहर निकल के बैठा, फला नुहयिन्नहु हयातन तय्यिबा। अल्लाह फरमांदा जेड़ा मेरे महबूब दा हो के मरे फिर मैं मरण नहीं देंदा, फिर मैं मरण नहीं देंदा। फरमाया जा उस्ताद नू आखी कबर ते आके जेड़ा जो मर्जी पिया करे, मैं केड़ा कबर दे वेचा, मैं ते बाहर निकल के बैठा, जेड़ा आया आंदे दी ज़ियारत पिया करना, जांदे नू मदीने वाले दे लंगर दे नाल चोलियां भर के पिया पे। आज तुसी एक सैयद दे दरवाजे ते आके बैठे, अल्लाह अकबर। बुजुर्गा ने इलाके दे अंदर ना एक बंदा कफन चोरी करता सी, मैं अपनी बात में जल्दी समेटना है क्योंकि मैं माइक खरीद के नहीं बैठा, और जिस तरह मेरे बरादरे मुकर्रम ने इख्तसार नाल हाजरी पेश फरमाई, बाद सैयद ने भी अपनी हाजरी पेश करनी है, और मैं हजूर पीर सियाल लजपाल गरीब नवाज का नौकर हाँ, और मैं नहीं चाहता कि मेरी वजह तो कुछ सैयद बैठ के तो इंतजार करता होगा। तवज्जो जरा फरमाना, बुजुर्गों ने अपने मुरीद नूं एक दिन बुलाया, उन्हें कहा गल सुन फलां इलाके जा, इलाके की गली दे अंदर एक मकान है, तो उत्थे एक नौजवान रहिंदा, उन्हें बुला के लिया, बुला के लिया। तो बुजुर्गों ने उन्हें कोल बिठा के फरमाया गल सुन,
मैं सुनिया कि तू कोई बंदा दुनिया तो तुर जाए तो जनाजा पढ़ना तो अगली सब से खलो के पढ़ना तो ओदी कबर भी वेख लैना तो पिछली रात आके ओदी कबर खोल के तो कफन कढ़ के लै जाना तो मेरे को पंज रुपये ले लै। इस जुमले नू पुख्ता अकीदे वाले ही समझ सकेगा, अकल वाले नू शायद समझ ना आए। उन्हें कहा मेरे को पंज रुपये ले लै, मैं कल मर जाना। नहीं समझ आई? जिन्होंने आई सिर्फ वो सुभान अल्लाह को बाकिया नहीं, जरा उची खबर नजारे सारे सुभान अल्लाह। बड़े सहमे तो डरे बैठे हो तुसी इत्थे, तो वजह है आखिया कि मैं कल मर जाना है। कई जमाने च बदबख्त ऐसे ने जेड़े आंदे ने नबी नू इल्मे गैब नहीं, अकल दिया अन्या जिन्ना मदीने वाले दी नौकरी दिती ओ जानदे ने कल की होना है ते अज की होना है। उन्हें कहा मैं कल मर जाना है, मेरे कोल पंज लीला मेरी कबर ना लेंज ना करी मेरा। उन्हें कहा नहीं नहीं हजूर, मैं कदी ये काम कीता ही नहीं, एवें लोगा मेरे ते इल्जाम लाया। फरमाया खमास, बस तू ये पंज रुपये ले लै ते ना करी। हुण एक जुमला बड़े गौर नाल सुनन वाला है। उन्हें पंज रुपये पाए जेब विच, उन्हें कहा पंज ते रखा बाबे कल मर जाना है, मैं इहदी कबर च आ के इहदा कफन ला लेना है। इहनू की पता लगना है कि कौन आया ते कौन नहीं आया, इहने ते मर जाना है। वली मर जांदे ने, ए अकीदा चोरा दे। वली मर जांदे ने, ए अकीदा डाकुआ ते चोरा दे। मदीने वाले दे नौकरां दा अकीदा नहीं। असी ते कहने तू जिंदा है वल्ला, तू जिंदा है वल्ला, मेरी चश्मे आलम से छुप जाने वाले। पर मैं पंज रुपये ले जा, जेड़े वेले जनाबी वाली पंज रुपये लेके चला गया। अगला दिन आया, बुजुर्गों का विशाल हो गया, जनाजा पड़िया, कबर वेख ली। जनाबे वाली पिछली रात का टाइम आया, पिछली रात का टाइम आया, जाके जनाबे वाली कबर तो मट्टी हटाई, पत्थर हटाए, कबर दे विच हाथ पाया। अगो फकीर ने बादू पकड़ लिया, जिन वेले कबर के अंदर हाथ पाया, अगो फकीर ने बादू पकड़ लिया, लजपाल परीत तोड़ते नहीं, जिदी पा पड़ते फिर छोड़ते नहीं। घर आया नू खाली मोड़ते नहीं, ऐसा खैर सखी ने पा छड़िया। जेड़े वेले फकीर ने अंदरों हाथ पकड़ लिया, डर दे नाल खौफ दे नाल चोर दी जान निकल गई, उत्थे ही मर गया। अल्लाह दा बली अपने मुरीद नू ख्वाब च मिलिया, कहन लगा मेरी कबर ते इक बंदा मरिया पिया है, आयो नू उठा गुसल दे कफन पहना, ओदी कबर मेरी कबर दे नाल बनाना। जेड़े वेले मुरीद आया उन्हें वेखिया, ए ते उयो ही बदबख्त है जेड़ा मेरे पीर कोल पंज भी लै गया ते जनाबी वाली कफन चोरी करन आ गया। ओनू ख्याल आया मैं ना गुसल देना है ना इनू कफन देना है, ए सोच दिया अख लग गई। दोबारा पीरां दी ज़ियारत होई, ओना फरमाया ओए अकल दिया अन्या, जो मैं आना ओ कर, इनू गुसल भी दे कफन भी पहना, एदी कबर मेरी कबर दे नाल बना। उन्हें ख्वाब दे अंदर अर्ज कीती हुजूर वजह की है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, शना खान रसूल फखरु सादात, हजरत किबला सैयद जबीर मसूद शाह साहिब, आप तशरीफ ले आए। मैं सैयदजादे नू खुश आमदीद कहना।
हजरात मैं मेहमान तशरीफ लाए, मैं अपनी बात नू भी समेट लिया। वतन अजीज पाकिस्तान दे अजीम शाना खान आप तशरीफ लाए, मैं खुश आमदीद कहना। जिहड़े वेले उन्हें ख्वाब चर्ज की, हुजूर समझ नहीं आई ये तुहाडा कफन चोरी करन आया, तो तुसी फरमांदे हो दी कबर मेरी कबर दे नाल बनाना, हजूर ए दी वजह की है? फरमाया इहदी बांह मैं फड़ लई है, इहदी बांह इहदा बाजू मैं पकड़ लिया है, ते मैनू एक गवारा नहीं कि जिहदी बांह मैं फड़ा वो जहन्नम में चला जाए, इहदा बाजू मैं पकड़िया है, इहदी कबर मेरी कबर दे नाल बनाना, ताकि कल आका दी इज्जत दा सदका जिस जन्नत विच मैं जावां मेरे नाल ए भी जन्नत विच जाए, मेरे नाल ए भी जन्नत विच जाएगा। तो दोस्ताने अजीज, अल्लाह वाले मरदे नहीं, अल्लाह वाले मरदे जड़ा इन्हां दे नाल जुड़ जाए वो भी नहीं मरदा। अलामा इम्तियाज साहब ने मैनू एक वाक्य दा हुक्म फरमाया, लेकिन मैं उन्होंने कुल माजरत खां चुके सैयदजादे तशरीफ लाए ने, और इसे हवाले दे नाल मैं एक जुमला कह के अपनी बात समेट रहा। मेरे मुर्शिद करीम नायब शेखुल इस्लाम हजूर अमीर शरीयत गरीब नवाज रजी अल्लाह तआला ने ख्वाजा हमीदुद्दीन सियालवी, हजूर किबला शाह जी, हजरत खतीबुल इस्लाम खतीब पाकिस्तान सैयद फिदाउस अच्छा साहब दामत बरकातुल आलिया फरमाते हैं कि मैं झंग जाते आस्थाना आलिया सियाल श्री पादरी देव मस्त गया, तो फरमाते ने कि जिस वक्त मैं गया ना तो मैं सीधा दरबार शरीफ चला गया और खादम ने कहा कि अंदर हजूर नु दसना ये आप दे आखिरी अयाम में सख्त बीमार सन हजूर अमीर शरीयत गरीब नवाज। तो शाह साहब फरमाते ने मैं खादम ने कह गया कि अंदर दसना हजूर नु कि मैं जरा दरबार शरीफ तो हाजरी दे के आना। शाह साहब फरमाते ने मैं वापस आया तो हजूर अमीर शरीयत व्हील चेयर थे ना आप बैठे सन, तो मैं खादम ने पूछा कदों दे बैठे ने, तो उन्होंने कहा जी कम अज कम अद्धा घंटा हो गया है आप बार बैठे ने। तो शाह साहब फरमाते ने मैं क्या हजूर आपने मैनू पैगाम भेज देना सी। इस जुमले नु सुन के ईमान दी मुहब्बत और तड़प रखने वाला तो जरूर तड़प जाएगा, ईमान दी दौलत रखने वाला। मेरे मुर्शिद करीब ने फरमाया शाह जी मैं कौन होना सैयद नु पिछों पैगाम पलन वाला, मैं कौन होना सैयद नु पैगाम देन वाला, कि जी मैं बैठा तो तुसी आ जाओ। मैं अगे भी जुमला क्या सी, कुछ मेरी मजबूरी है कि मैं अपनी बात नु थोड़ा जा तवील कर रहा, और सिर्फ मैं अगे भी क्या सी जदों मेरे बरादरे मुकर्रम ने ऐलान फरमाया तो मैं यही अर्ज कर रहा सके, मैं नहीं चाहता कि मेरी वजह तो सैयद जड़ा है वह बैठ के उथे इंतजार करन। ते जलालपुर शरीफ का सैयद हजरत किबला पीर सैयद अनीस हैदर शाह साहब हजूर अमीर शरीयत तू मिलन वास्ते आए, हजूर अमीर शरीयत उठ के खलो गए, जलालपुर शरीफ वाले मुरीद ने सियाल शरीफ आप उठ के खलो गए, बजाय के सैयद अपने पीर के हाथ चूमदा हजूर अमीर शरीयत ने सैयद हाथ पकड़ के चूम के अपनी अखां दे नाल लाया, तो सैयद दादे कहन लगे हुजूर इंज ना करया करो तुसी मेरे पीर दी औलाद हो। मेरे मुर्शिद करीम ने फरमाया शाह जी तुसी भी ठीक आंदे हो पर मैं की करा, मेरा इश्क गवारा नहीं करता, ठीक है मैं तुहाडे पीर दी औलाद हां पर तुसी मेरे नबी दी औलाद, तुसी मेरे जनाबे वाली नबी दी औलाद हो, आल नबी दी आल नबी दी औलाद अली दी। ते शक्ल सूरत इंसानी शाह जी ये मेरे वास्ते इदाद है सदा ते पाक दा मेहरबानी फरमाना, आल नबी दी औलाद अली दी, ते शक्ल सूरत इंसानी
नाम लिया लख पाप नहीं रहते, इते मैल अंदर दी जांदी। हजरत जी वकार आओ, जिंदगी लोग कहते ने वलिया दौरस एक साल जो कर लिया, दो साल कर लिया, हर साल ही क्यों कर दे हो? एक बारी कर लिया बस ठीक है। मैं कहना असी अपनी नौजवान नस्ल नू ये याद कराते रहने हैं कि अल्लाह वाले जिंदगी इंज गुजारी है। अगर तुसी इन्हां दे कदमां दे उत्ते कदम रख के अपनी जिंदगी बसर करोगे, अल्लाह इस जहान विच भी इज्जत अता फरमाएगा, अगले जहान विच भी अल्लाह इज्जत अता फरमाएगा। इन्हां जुमलियां नू पैगाम समझदे होयां अद्धे मिनट दे अंदर अपनी बात समेट ली। एक यहूदी मेरे आका दी मजलिस दे अंदर जासूस बन के बैठा सी, उठिया ना वापिस जान लगा, तो मेरे आका सहाबा नू फरमा रहे सन कि सहाबा रोटी वेख के खाया करो, पानी वेख के पिया करो। यहूदी ने जुमले मेरे आका दा फरमान ए याद कर लिया, घर गया तो पिछली रात दा टाइम सी, प्यास लगी तो यहूदी बीवी नू कहन लगा पानी लिया। वो पानी लैके आई तो कहंदा चराग रोशन कर दीवा बाल। उन्हें किया अगे तक कदी नहीं किया, उन्हें किया आज मैं ओदे मुंहो गल सुन के आ जिदे मुंहो झूठ कदी नहीं निकलिया, ओदे मुंहो सुन के आया चराग रोशन कीता। जेड़े प्याले दे अंदर पानी सी ओदे पैरां थलो जमीन निकल गई, उस प्याले दे अंदर पिछू सी, उन्हें प्याला उठा के जमीन ते मारिया, सिर ते कपड़ा रखिया, बाहर निकलन लगा। बीवी पुछिया किधर चल रहे, उन्हें क्या मैं सोने दा कलमा पढ़न जा रहे हैं। उन्हें क्या वजह, साकिया वजह है वे, ओ जिदी एक मन्या मेरी जान बच गई है, जे मैं उदिया सारिया मन्नांगा ऐ भी जान बच जाएगा, ओ भी जान बच। आओ अपने चेहरियां नू मेरे आका दी सुन्नत पाक नाल सजाओ, और अपनिया जुबाना नू कुरान दी तिलावत नाल तर करो, अपनिया पिशानिया नू सजदे दे नाल सजाओ। जिस तरह महाफिल दे अंदर और मजालस दे अंदर और जनाबे वाली असी ये जिक्र अजकार दी महफलां दे अंदर असी इकट्ठे हो जाने हैं, आओ दोस्तों इसे तरह पंडाल बाजार मस्जिदां जिस तरह असी महफलां दी वारी भर देने हैं, इसे तरह ही मसाजिद नू पंज टाइम दी नमाज दी वारी भी भर दिया करो। उस टाइम चटाइयां रोंदियां ने कि नमाजी किथे गए, मेरे आका ने फरमाया नमाज मेरी अखां दी ठंडक है, फरमाया सजदा तू करेगा अखां मेरियां ठंडियां होणगियां, कयाम तू करेगा अखां मेरियां ठंडियां होणगियां, रुकू तू करेगा अखां मेरियां ठंडियां होणगियां। दुआ यह है कि अल्लाह करीम सानू तलीमात औलिया अपनान दी अल्लाह तौफीक अता फरमाए। बरादरे मुकर्रम भाई मुहम्मद इरफान वारसी साहेब उन्हां दी पूरी टीम दा, उलमाए किराम दा, सदाते पाक दा, दूरो नजदीको जितने हुजूर दे गुलाम तशरीफ ले आए, मैं सब दा शुक्रगुजार हां। अल मदीना साउंड सिस्टम अल्लाह करीम दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता फरमाए। अल्लाह साहेब उर्स दी इज्जत व अजमत दा सदका अल्लाह मेरा पढ़िया आप दा सुनिया अपनी बारगाह दे अंदर कबूल फरमाए। वमा बिस्मिल्लाह।